Dear students, in last class we discussed AC circuit containing only inductor. Now we are going to discuss AC circuits containing only capacitor. Right? See this very figure. इस figure को देखिए. In this very figure, here we have a source of alternating current whose equation is E equal to E zero sin omega t, right? And here we have a capacitor of capacitance C, right? Now see here, your source is E equal to E zero sin omega t, which is a function of time. Means here we have alternating source, and it is well known fact to you all that through alternating source is such a type of source through which value of current changes continuously. It means that let us suppose initially current is flowing from left side, then its value will start from zero to maximum and then maximum to zero, right? It means that with passage of time the current which will flow that will change, right? And when current will flow, then due to this very current there will be accumulation of charges over the plates of the capacitor. Capacitor ke plate par charge ka accumulation hoga, right? When current will flow from left side, then left end will become positively charged, whereas right end will become negatively charged, right? And due to accumulation of these charges there will be development of potential difference across the plates of the capacitor. Question is this ki what will be potential difference developed? Then it is well known fact to you all that Q equal to Cv. Agar kisi C capacitance ka capacitor jo hai agar hai, तो अगर उसके अक्रॉस हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस वी क्रिएट करते हैं तो उसके प्लेट पर चार्ज क्यू जमा होता है. सो फ्रॉम हेयर वी कैन राइट वी विल बी इक्वल टू क्यू बाय सी. इट मीन दैट इफ एकोमोलेशन ऑफ क्यू अमाउंट ऑफ चार्ज हैज टेकन प्लेस, देन एट दैट वेरी टाइम डेवलपमेंट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द प्लेट्स विल बी इक्वल टू क्यू बाय सी, राइट? इट मीन दैट एंड नाउ listen, with passage of time value of current will change, so accumulation of charges will also change, so development of potential difference will also change, right? Let us suppose at any time t the applied voltage is E equal to E zero sin omega t, aur us samay jo current flow kar raha hai circuit mein that is I, and the amount of charges which has developed over the plates of the capacitor is, let us suppose, Q. Then potential difference developed will be equal to V equal to Q by C. Now question is this, अगर t time पर जो है E equal to E zero sin omega t potential difference हमने apply किया है और उसके चलते plates के across potential difference V develop हुआ है, then according to theory we can say जो यहाँ source potential difference जो source create करेगा वही ना plate के across होगा develop. It mean that we can say E will be equal to V. We can say E will be equal to V or E zero sin omega t will be equal to Q by C. We can say, right? But by using Kirchhoff rule you can find equation of potential difference, right? According to Kirchhoff loop rule we used to write net potential difference across the plates and across the whole closed loop will be zero, राइट? तो चलिए अब मैं सेल के पास से चल रहा हूँ, सोर्स के पास से चल रहा हूँ और लेफ्ट से राइट की तरफ चलूँगा और फाइनल माइनस इनिशियल चलूँगा. तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेल के पास जो वैल्यू हो जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस विल बी इक्वल टू फाइनल माइनस इनिशियल विल बी पॉजिटिव. वाई पॉजिटिव? बिकॉज करंट इज फ्लोइंग फ्रॉम लेफ्ट साइड टू राइट साइड, मीन्स लेफ्ट एंड इज एट हायर पोटेंशियल एंड राइट एंड इज एट लोअर पोटेंशियल, सो पोटेंशियल डिफरेंस विल बी इक्वल टू ई. Then higher minus lower will be equal to E. And at the capacitor,
current is flowing from left to right, so no doubt potential difference will be equal to V, which is equal to Q by C. But question is this, it will be plus V or minus V. Then we can say, potential, hum log final minus initial chal rahe hain. So final minus initial will be equal to low minus high. So it will be equal to minus V. And phir hum log cell ke paas pahunch jayenge. So it will be equal to zero. It means that we can say E will be equal to V. And E equal to E zero sin omega t, which will be equal to V. Q by C, right? It means that we can say Q by C will be equal to E0 sin omega t, right? Now see here we have written applied instantaneous potential difference means let us suppose at any time t the potential difference which we have applied due to source is equal to E0 sin omega t. Consider this very equation as equation number 1. Due to flow of alternating current in the circuit, charge over the plates of the capacitor will vary continuously. जैसे जैसे करंट मेरा फ्लो करते जाएगा चार्ज उस पर जमा होते जाएगा मीन्स अमाउंट ऑफ चार्ज विल वैरी. At any time t, let us suppose current flowing in the circuit is I and the charge which has developed over the plates is Q. Then potential difference developed across the plates of the capacitor will be equal to V equal to Q by C, which will be equal to E0 sin omega t. इसको हमने अभी किरचॉफ रूल से भी दिखा दिया और उसके पहले बोला था कि जो सेल के पास जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा सॉरी कैपेसिटर के प्लेट्स के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा दैट विल बी इक्वल टू पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ सोर्स. इस चीज़ को हम लोग जानते हैं वही की है राइट. देन क्वेश्चन इज दिस की व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ इंस्टेंटेनियस करंट इन द सर्किट. या जो हम लोग डिफरेंट टाइप्स ऑफ सर्किट में हमको हम लोग स्टडी कर रहे हैं रियली हम लोगों को स्टडी करना है कि व्हाट विल बी फेज डिफरेंस बिटवीन करंट एंड ईएमएफ. देन इक्वेशन ऑफ ईएमएफ इज गिवन इक्वल टू ई जीरो साइन ओमेगा टी. हमको करंट का इक्वेशन फाइंड आउट करना है और इसी चलते हम लोग आगे चल रहे हैं. देन क्वेश्चन इज दिस की एट एनी टाइम इफ ईएमएफ इज ई जीरो इक्वल टू साइन ओमेगा टी देन व्हाट विल बी वैल्यू ऑफ करंट. वह करंट का वैल्यू क्या होगा तो देखिए हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे. इंस्टेंटेनियस करंट इन द सर्किट आई विल बी इक्वल टू डी क्यू बाई डी टी. माई डियर स्टूडेंट्स यू आर सेइंग विद पैसेज ऑफ टाइम अमाउंट ऑफ चार्ज विच विल अपीयर ओवर द प्लेट्स दैट विल वैरी. तो जिस रेट से किसी पर्टिकुलर टाइम में प्लेट पर जिस रेट से चार्ज अपीयर होगा वही चार्ज ना वायर से फ्लो होते हुए वहाँ पहुँच रहा होगा. इट मीन दैट वही मेरा करंट होगा. सो वी कैन से इंस्टेंटेनियस करंट विल बी इक्वल टू आई इक्वल टू डी क्यू बाय डी टी राइट. और वह Q कितना होगा तो लिशन अभी जो आपने इक्वेशन लिखा था यहाँ जो इक्वेशन आपने लिखा है V इक्वल टू Q बाय C. V इक्वल टू Q बाय C इक्वल टू E जीरो साइन ओमेगा T राइट. देन फ्रॉम हेयर वी कैन राइट Q विल बी इक्वल टू C इंटू E जीरो साइन ओमेगा T. तो आप जो dq by dt आपने लिखा है वहां पर q इक्वल टू लिख दीजिए c into e0 into sin omega t राइट. इट मीन दैट नाउ वी हैव फॉर फाइंडिंग करंट वी हैव टू डिफरेंशिएट c is 0 sin omega t विद रिस्पेक्ट टू टाइम. तो जो कांस्टेंट है उसको बाहर निकाल दीजिए. c is 0 को मैंने बाहर निकाल दिया एंड डिफरेंशिएशन ऑफ sin omega t विल बी इक्वल टू cos omega t into omega. सो आई विल बिकम C into E0 into omega into cos omega t, right? अब इसको एक नए फॉर्म में लिख रहा हूँ जरा सा देखिए. तो यहाँ पर जो वैल्यू दिया हुआ है I equal to C into E into omega into cos omega t. इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ I equals E0 by 1 by omega into C. अगर 1 बाय ओमेगा इंटू सी रहेगा तो ओमेगा इंटू सी ऊपर चला जाएगा तो हो जाएगा सी इंटू ई जीरो इंटू ओमेगा राइट. आई इक्वल टू सी बाय 1 बाय ओमेगा सी इंटू कॉस ओमेगा टी इंटू कॉस ओमेगा
t, which we have written here. It means that we can write I will be equal to c into E0 into omega into cos omega t. Babu, your equation of current is this. Your equation of current is this. Equation of EMF is E equal to E0 into sine omega t. And now we have obtained equation of current, which is equal to I equal to, which is equal to I equal to C into E0 into omega into cos omega t, right? अब यहाँ पर एक बात सोचना है, यहाँ पर एक बात सोचना है कि देखिए EMF का जो equation है, EMF का equation है that is in sine form, but the equation of current which you are getting in cos form, तो हम लोग compare कर लेंगे, इसको भी sine के form में convert करें तब ना, right? तो हमको इट मीन दैट इससे जो कॉस आया है वी हैव टू कन्वर्ट दिस वेरी कॉस इनटू साइन ओमेगा टी. तो इस फैक्टर शुड बी पाई बाय टू होना चाहिए, राइट? देन क्या होना चाहिए, यू कैन से साइन पाई बाय टू प्लस ओमेगा टी, साइन पाई बाय टू माइनस ओमेगा टी, वी कैन राइट. देखिए तो मैं लिख रहा हूँ, वी कैन राइट आई विल बी इक्वल टू एप्सिलॉन जीरो बाय वन बाय ओमेगा इंटू सी इंटू साइन पाई बाय टू प्लस ओमेगा टी. पाई बाय टू प्लस ओमेगा टी लिखेंगे तब भी कॉस ओमेगा टी होगा, पाई बाय टू माइनस ओमेगा टी लिखेंगे तब भी मेरा जो है कॉस ओमेगा टी होगा, राइट? तब तो दोनों वैल्यू लिख सकते हैं, बट देयर विल बी वन प्रॉब्लम. प्लस वाले लिखेंगे तब तो क्या हो जाएगा, वी कैन राइट इट विल बी इक्वल टू ई जीरो बाय वन बाय ओमेगा सी साइन इंटू ओमेगा टी प्लस पाई बाय टू. जब ओमेगा टी प्लस पाई बाय टू लिख देंगे, राइट, उसी को केवल आगे पीछे कर दिया हूँ, ऐसा लिख देंगे तो साइन के फॉर्म में भी है और ओमेगा टी मेरा जो है जो वोल्टेज का इक्वेशन है उसमें ओमेगा टी मेरा पॉजिटिव वैल्यू के साथ है, यहाँ भी ओमेगा टी पॉजिटिव वैल्यू के साथ आ रहा है, राइट? बट जब आप माइनस साइन लेंगे, व्हेन यू विल टेक माइनस साइन, तब क्या होगा, क्योंकि कंपेयर करने के लिए इक्वेशन ऑफ वोल्टेज ओमेगा टी इज विच पॉजिटिव साइन, तो ओमेगा टी को जब आप पॉजिटिव करेंगे माइनस वाले में जो है, तो क्या होगा, आपको एक माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, और जब माइनस कॉमन लेंगे तो हो जाएगा ओमेगा टी माइनस पाई बाय टू. लेकिन जब माइनस जब बाहर निकालेंगे देन इट विल बिकम माइनस साइन. नो डाउट साइन में हमने ले आया ओमेगा टी को पॉजिटिव भी कर दिया, बट आगे में मेरा माइनस आ रहा है, लेकिन वोल्टेज के इक्वेशन में माइनस नहीं है, सो देयर विल बी प्रॉब्लम इन कंपेयरिंग. इट मीन दैट वी कांट यूज दिस, वी शुड यूज दिस प्लस वाला, राइट? और जब प्लस वाला हम लोग यूज करेंगे, जब हम लोग प्लस वाला यूज करेंगे देन योर इक्वेशन विल बिकम आई इक्वल टू ई जीरो बाय 1 by omega c into sine omega t plus pi by 2, right? Consider this very equation as equation number 2. इस equation को जो है आप equation number 2 consider कर लीजिए, right? और equation number 1 जो क्या था, voltage का E equal to E0 sin omega t, equal to E0 sin omega t. Now once again see this very equation, I equal to E0 by 1 by omega c sin omega t plus pi by 2. Current का equation आ रहा है, करंट मेरा मैक्सिमम कब होगा, मीन्स LHS मैक्सिमम कब होगा, जब RHS मैक्सिमम होगा. E0 इज फिक्स वैल्यू, 1 बाय ओमेगा सी इज फिक्स वैल्यू, इट मीन दैट आई विल बी मैक्सिमम ओनली व्हेन साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाय टू विल बी मैक्सिमम. और यह मैक्सिमम होगा, यह मैक्सिमम कब होगा, कितना हो सकता है मैक्सिमम, तो 1. और जब ये मैक्सिमम हो जाएगा, मीन्स RHS मैक्सिमम हो जाएगा, मीन्स करंट मैक्सिमम हो जाएगा, एंड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट is denoted by sin I zero, so peak value of current will be I zero will be equal to E zero by 1 by omega c, right? It will be equal to 1 by omega c, right? Current will be maximum when sin theta will be maximum, and we know that maximum value of sin theta is 1, so मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट I जीरो विल बी इक्वल टू E जीरो बाय 1 बाय ओमेगा सी, राइट? ये हो जाएगा. एंड देन यू कैन से योर इक्वेशन ऑफ योर करंट विल बिकम I इक्वल टू I जीरो साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाय टू.
नाउ कंपेयर दीज इक्वेशन, इक्वेशन नंबर वन एंड इक्वेशन नंबर टू. इक्वेशन नंबर वन वोल्टेज का था, इक्वेशन नंबर टू करंट का है. इक्वेशन ऑफ वोल्टेज इज इक्वल टू ई जीरो साइन ओमेगा टी एंड दैट ऑफ करंट इज आई इक्वल टू आई जीरो साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाई टू. जरा सा देखो तो दोनों के LHS में इंस्टेंटेनियस वैल्यू, ई जीरो आई जीरो पीक वैल्यू, साइन ओमेगा टी यहाँ पर पाई बाई टू आ गया, ज़्यादा आ रहा है करंट में, पाई बाई टू करंट में ज़्यादा आ रहा है. व्हाट डज इट मीन पाई बाई टू करंट में ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि जो है करंट का जो है करंट के इक्वेशन में जो एंगल आ रहा है दैट इज मोर. और वह एंगल क्या कहलाता है, फेज. इट मीन दैट यू कैन से फेज ऑफ करंट इन केस ऑफ कैपेसिटिव सर्किट करंट विल बी हायर इन फेज इन कंपेरिजन टू वोल्टेज बाय पाई बाय टू. इट मीन दैट वी कैन से करंट इज लीडिंग इन फेज इन केस ऑफ कैपेसिटिव सर्किट करंट विल लीड इन फेज फ्रॉम EMF बाय पाई बाय टू. और यू कैन से EMF विल लैग इन फेज फ्रॉम करंट बाय पाई बाय टू. तो इस फेज का लैगिंग का मतलब क्या हो गया, लैगिंग का मतलब पीछे, लीडिंग का मतलब आगे. इसका मतलब क्या है, करंट पाई बाय टू से आगे रहेगा. और लिसन, हम लोग यह देख चुके हैं कि अगर मीन वैल्यू से मोशन करते हो तो ये जीरो मैक्सिमम, जीरो मैक्सिमम इन लेफ्ट एंड देन जीरो, राइट. तो अगर एंगल में बांटे हो तो जीरो पाई बाय टू, पाई थ्री पाई बाय टू एंड टू पाई, राइट. इट मीन दैट अगर पाई बाई टू का अंतर है, इसका मतलब क्या हुआ, जब वोल्टेज जीरो होगा तो करंट मैक्सिमम होगा, पाई बाई टू पर होगा मीन्स मैक्सिमम होगा. जब करंट मैक्सिमम होगा तो वोल्टेज क्या होगा, जीरो होगा, राइट. समझ रहे हैं, नाउ कम ओवर व्हाट विल बी graphical representation of current in voltage and what will be its phasor diagram, right. तो जरा सा देखिए, तो first come over phasor diagram, phasor diagram पर आ जाइए. phasor diagram में हम लोग जो है coordinate frame बनाए हैं, horizontal level को हमने और reference level लिखा, voltage को हमने दिखाने के लिए दिखा दिया, voltage का peak value लिए E zero. अब जो है अगर जो हम लोग हॉरिजेंटल लेवल को हमने रिफरेंस लेवल लिया है एंड एंगल इज फेज इज ओमेगा टी, तो हम लोग एंटी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में ओमेगा टी एंगल रोटेट करके हम लोग ई जीरो वेक्टर ई जीरो को हमने दिखा दिया, राइट. नाउ कम ओवर करंट, हम लोग करंट का वैल्यू कम होगा, हम लोग इस बात को एक्सेप्ट कर चुके हैं, फिर आगे मैं अभी दिखा दूंगा. वैल्यू ऑफ करंट विल बी लेस, उसका वेक्टर क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए. उसका फेज कितना होना चाहिए, देन ओमेगा टी प्लस पाई बाई टू. ओमेगा टी तो चलेंगे ही चलेंगे, पाई बाई टू और आगे बढ़ेंगे. इट मीन दैट फेजर ऑफ और यू कैन से वेक्टर फॉर्म ऑफ करंट विल बी दिस, राइट. क्लियर अप टू दिस. अब जरा सा आ जाइए, हम लोग यह पढ़े हैं, वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ दीज टू फेजर्स गिव अस इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ वेक्टर्स, राइट. तो जरा सा देखो, तो ई जीरो वेक्टर पर आ जाइए, आप जो है ई जीरो वेक्टर पर आ जाएंगे, देन वर्टिकल कंपोनेंट विल बी इक्वल टू ई जीरो साइन ओमेगा टी एंड विच इज इक्वल टू ई विच इज इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ वोल्टेज, राइट. नाउ कम ओवर आई, आई का जो है कौन सा होगा, तो पहले हम लोग एंगल तो जाने, पहले इस एंगल को हम लोग फाइंड आउट करेंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड दिस एंगल, राइट. इट इज योर ओमेगा टी, यह आपका ओमेगा टी है, एंड इट इज योर पाई बाय टू, राइट. एंड दिस एंगल इज योर पाई बाय टू मीन्स 90 degree. देन क्वेश्चन इज दिस की व्हाट विल बी दिस एंगल, देन वी कैन से दिस वेरी एंगल विल बी इक्वल टू, दिस वेरी एंगल विल बी इक्वल टू 90 minus omega t. एंड नाउ दिस वेरी एंगल इज 90 degree. Then what will be this angle? Then we can write this very angle will be equal to 90 minus omega t, which will be equal to omega t. या जो हो जाएगा omega t हो जाएगा, right? This very angle will be omega t. यह जो angle हो जाएगा, this very angle will be omega t. और जब यह omega t हो जाएगा, then what will be vertical component of current? Then that will be equal to I0
कॉस ओमेगा टी, क्योंकि जो है दिस वेरी एंगल इज थीटा, सो वर्टिकल कंपोनेंट विल बी जो है कॉस वाला यहां पर हो जाएगा, इट मीन दैट इट विल बी इक्वल टू आई इक्वल टू आई जीरो कॉस ओमेगा टी। और आई इक्वल टू कॉस ओमेगा टी, जरा याद कीजिए, इसी कॉस ओमेगा टी को हम लोग साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाई टू में कन्वर्ट किए थे, इट मीन दैट इट इज योर इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट। इट मीन दैट वी कैन से वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ बोथ फेजर्स करंट एंड वोल्टेज गिव अस इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ वोल्टेज एज वेल एज करंट। नाउ कम ओवर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ करंट एंड वोल्टेज। लेट अस सपोज सी, हमने फिर ये जो है क्या कहते हो प्लेन में जो है कोऑर्डिनेट फ्रेम बनाया हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। लेट अस सपोज हम लोग या तो एंगल दिखाएंगे या टाइम पीरियड दिखाएंगे, राइट। अब इट इज क्लियर टू यू ऑल दैट कि पाई बाई टू है तो उसका करस्पॉन्डिंग टाइम पीरियड जो हो जाएगा टी बाई फोर हो जाएगा, पाई का हो जाएगा टी बाई टू, थ्री टी बाई फोर एंड हेयर टी, टू पाई का करस्पॉन्डिंग टाइम पीरियड कितना होगा टी होगा, राइट। अब जरा सा आ जाइए, लेट अस सपोज अब हम लोग सबसे पहले ईएमएफ का इक्वेशन दिखा रहे हैं। ईएमएफ इज साइन फंक्शन, सो इट विल टेक साइन, इट विल टेक फॉर्म ऑफ साइन फंक्शन। सो देखो तो ईएमएफ वाला ये जो है जो डार्कर वाला है दैट वन इज योर इक्वेशन ऑफ ईएमएफ, साइन फंक्शन का यही होता है, राइट। कॉस का आप सॉरी व्हाट यू विल से अबाउट करंट, करंट का आप क्या करेंगे, तो करंट का या तो आप साइन ओमेगा टी प्लस पाई बाई टू इससे कैलकुलेट कीजिए, या नहीं तो इसको कैलकुलेट कीजिए आई इक्वल टू आई जीरो कॉस ओमेगा टी से। जब कॉस ओमेगा टी से कैलकुलेट ड्रॉ करेंगे देन इक्वेशन ऑफ करंट और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ करंट विल बी इन द फॉर्म ऑफ कॉस। तो देखो तो कॉस का जो है दिस वेरी डॉटेड वाला जो है दैट इज ऑफ कॉस मीन्स दैट इज ऑफ करंट, करंट का हमने दिखा दिया, राइट। अब जरा सा ध्यान से देखेंगे इसका जो करंट का जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होगा उसका पीक वैल्यू होगा दैट विल बी लेस देन न्यूमेरिकली दैट विल बी लेस देन इज जीरो, राइट। तो ग्राफ वैसा ही है। नाउ अभी आपने कहा इन केस ऑफ कैपेसिटिव सर्किट करंट विल बी अहेड इन फेज फ्रॉम ईएमएफ बाय पाई बाय टू, करंट जो है फेज में आगे होगा। फेज मीन्स स्टेट ऑफ मोशन, स्टेट ऑफ मोशन मीन्स पोजिशन, पोजिशन मीन्स यू कैन से वैल्यू लेने में पाई बाई टू आगे होगा। इसका मतलब अगर करंट अभी जो है मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है तो पाई बाई टू बाद जा करके वोल्टेज मैक्सिमम वैल्यू लेगा, एंड विच यू कैन सी हेयर। देखो तो करंट जो है आपका जीरो डिग्री पर मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है, तो वोल्टेज पाई बाई टू जा करके बाद में जो है पाई बाई टू के बाद जो है जा करके मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है। जब करंट जो है पाई बाई टू पर जीरो वैल्यू ले रहा है तो वोल्टेज जो है पाई बाई टू और बाद में जाकर के मीन्स पाई पर जाकर के मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है। इट मीन दैट अहेड इन फेज का मतलब हुआ कि जो अहेड फेज में अहेड है वह वैल्यू उस वैल्यू को किसी भी वैल्यू को पहले लेगा और जो बाद में है उस वैल्यू को बाद में लेगा, राइट। जितना जितना पीछे है उतना पीछे लेगा, राइट। We used to say vertical components of both current and EMF gives us instantaneous values of current and EMF, right? Now here we are going to define a new term, capacitive reactance. हम लोग पिछले वाले में इंडक्टर वाले में हम लोग वहाँ भी रिएक्टेंस वर्ड यूज किए थे। रिएक्टेंस मीन्स इफेक्टिव अपोजिशन इक्विवेलेंट टू रेसिस्टेंस, तो उसको हमने नाम दिया था दैट वाज प्रोड्यूस्ड बाय इंडक्टर, दैट्स वाई उसको हमने नाम दिया था इंडक्टिव रिएक्टेंस। बट हेयर वी आर गोइंग टू स्टडी कैपेसिटर, दैट्स वाई द रिएक्टेंस विच विल बी प्रोड्यूस्ड हेयर दैट वेरी रिएक्टेंस विल बी नोन एज और इज नोन एज कैपेसिटिव रिएक्टेंस, राइट। अभी आपने कहा था मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट आई जीरो विल बी इक्वल टू ई जीरो बाय वन बाय ओमेगा सी, आई जीरो इक्वल टू ई जीरो बाय वन बाय ओमेगा सी, एंड फ्रॉम ओम्स लॉ वी नो दैट V equal to I into R. It means that I will be equal to V by R, right? Then I zero will be equal to V zero by R zero.
compare this very equation, see this very equation, I equal to I0 equal to E0 by V0 means E0, E0 by R. But here E0 means, here E0, here R means E0 by 1 by omega C. It means that you can say 1 by omega C is working like resistance. But in this very circuit, there is no resistance. It means that you can say this very resistance is effective opposition, but it is equivalent to resistance. So we can say 1 by omega C is effective opposition, which opposes flow of current. And we used to say it is effective opposition. इस इफेक्टिव अपोजिशन को एक नया नाम दिया जाता है रिएक्टेंस. रिएक्टेंस एंड विच इज प्रोड्यूस्ड बाय कैपेसिटर, दैट्स व्हाई इट इज नोन एज कैपेसिटिव रिएक्टेंस. राइट, कैपेसिटिव रिएक्टेंस. एंड वी यूज टू राइट अपॉन कंपेयरिंग दिस इक्वेशन विद ओम्स लॉ, वी इक्वल टू आई इंटू आर, वन बाय ओमेगा सी इज इक्विवेलेंट टू रेसिस्टेंस विच इज नोन एज इफेक्टिव अपोजिशन ऑफर्ड बाय द कैपेसिटिव सर्किट इन द पाथ ऑफ करंट. एंड इट इज ऑल्सो नोन एज कैपेसिटिव रिएक्टेंस विच इज डिनोटेड बाय साइन एक्स सी. उसमें हम लोग एक्स एल लिखते थे अपोजिशन ऑफर्ड बाय इंडक्टर, बट हेयर वी यूज टू राइट एक्स सी अपोजिशन ऑफर्ड बाय कैपेसिटर. Right? It means that we can write XC will be equal to 1 by omega C. And omega, we know that omega is angular frequency, which is equal to 2 pi f. So it will be equal to 1 by 2 pi f into C, where f is frequency of the AC. Right? What you will say here? 1 is constant, 2 pi is constant, C is constant. It means that can we say XC will be inversely proportional to frequency. It means that with increase in frequency of AC, capacitive reactance will decrease. Means जैसे AC का frequency बढ़ेगा, जो है जो direction change कर रहा था जितना पहले से कर रहा था, अब अगर और बढ़ा देगा direction change करने का rate, तो जो opposition होगा that will decrease. Right? Question is how we will see. Then it means that you can say XC will be inversely proportional to F. Right? तो जब ऐसा equation बन जाता है तो graph कैसा होता है? Graph will be in this form. Right? Graph between XC and F will be in this form. Right? Question is this. हमने यह कहा कि विद इंक्रीज इन फ्रीक्वेंसी रिएक्टेंस विल डिक्रीज. जब फ्रीक्वेंसी बढ़ेगा तो रिएक्टेंस घटेगा. मीन्स व्हाट डज इट मीन, इसका मतलब क्या हुआ? एसी का डायरेक्शन चेंज करने का रेट बढ़ेगा तो जो ऑपोजिशन होगा वो घटेगा. क्वेश्चन इज दिस कि हाउ वी कैन से. देन सी हेयर, व्हेन फ्रीक्वेंसी विल बी मोर, जब फ्रीक्वेंसी अधिक होगा इसका मतलब करंट जो डायरेक्शन जो चेंज कर रहा था वह तेज़ी से चेंज करेगा. तो जो करंट डायरेक्शन तेज़ी से जो चेंज करेगा, लेकिन मैक्सिमम वैल्यू जो आई ज़ीरो है वो वी ज़ीरो जो है वो होना ही होना है. लेकिन अगर तेज़ी रेट से होगा तो जीरो से आई ज़ीरो करंट होने में समय कम लगेगा, तेज़ी से हो जाएगा. और यही जो करंट चेंज कर रहा है उसके चलते चार्ज एक्युमुलेट हो रहा है प्लेट पर. इट मीन दैट जो प्लेट पर चार्ज जो एपियर होगा वो जो एपियर होगा और यू कैन से जो इंक्रीज करेगा वो यू कैन से जो चेंज करेगा दैट विल विद हायर रेट और नॉट. एट हायर फ्रीक्वेंसी द चार्ज ओवर द कैपेसिटर प्लेट विल वेरी मोर रैपिडली. राइट, इट मीन दैट रेट ऑफ चेंज ऑफ चार्ज ओवर द प्लेट्स विल बी मोर. एंड वी नो दैट डी क्यू बाई डी टी इज रेट ऑफ इंक्रीज इन रेट ऑफ चेंज ऑफ चार्ज एंड इट इज इक्वल टू करंट. और डी क्यू हेयर यू आर सेइंग कि रेट विल बी रैपिड, रेट विल बिकम रैपिड. इट मीन दैट डी क्यू बाई डी टी विल बिकम मोर. इट मीन दैट करंट विल बिकम मोर. और जब करंट अधिक हो जाएगा तो अगर सर्किट में करंट अधिक हो गया है व्हाट डज इट मीन, रेसिस्टेंस हैज डिक्रीज्ड. इट मीन दैट वी कैन से कैपेसिटिव रिएक्टेंस विल डिक्रीज. It means that we can say with increase in frequency of the AC, capacitive reactance will
decrease, right? Question is this: what will happen to capacitive reactance in case of DC circuits? तो अभी आपने कहा XC equal to 1 by 2 pi F into C. But in case of DC, F is 0. It means that XC means effective opposition will be very, very large. And we used to write capacitive reactance for DC circuit will be infinite or infinity because frequency is 0. Right? Clear to you all? Okay.